उंगलियां मत फोड़ो, इससे अपशगुन होता है। क्या आप मम्मी पापा भी बचपन में बोलते थे? इनफैक्ट अभी भी बोलते हैं कि उंगलियां मत फोड़ो, इससे अपशगुन होता है। तो आइए जानते हैं इसके पीछे की साइंस और कितना अपशगुन होता है और कितना नहीं है, उसको हम इसमें डिकोड करेंगे। सो एक्चुअली हमारी बॉडीज में ये जो नकल्स होती है, यानी ये जो जॉइंट्स होते हैं, इनके बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है जिसमें गैस बबल्स क्रिएट हो जाते हैं। और जब हम इनको ऐसे उंगलियों को ऐसे मोड़ते हैं तो वो बबल्स फूटते हैं और ये उन्हीं की आवाज होती है जो आती है। साइंटिस्ट ने प्रूव किया है कि इससे आर्थराइटिस का कोई खतरा नहीं है, ना इनसे हड्डियां कमजोर होती है, ना ही कोई मांसपेशियां कमजोर होती है। ये एक नॉर्मल बॉडी प्रोसेस है जिससे कोई भी हार्म, कोई भी नुकसान नहीं है और अपशगुन तो दूर दूर तक नहीं होता। ये वीडियो भेजो अपने उन लोगों के लिए जो आज तक आपको इसके ऊपर सुनाते थे एंड मुझे पता था इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको नहीं पता था। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए प्लीज सब्सक्राइब।